हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग। तो आज इस वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये है हमारी शॉप, ये हमारे टूल्स जिनकी मदद से हम आपके फ़ोन रिपेयर करते हैं। ये कुछ टूल्स हैं जिनकी मदद से हम आईफोन वगैरह, एंड्रॉयड वगैरह चेक करते हैं। तो अगर आप भी अपना फ़ोन रिपेयर करवाना चाहते हैं तो आप हमारी शॉप पे विज़िट कर सकते हैं। ये हमारी शॉप का कार्ड है और ये हमारे शॉप का बैनर है। अगर जब आप मार्केट में विज़िट करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं और मैं आपको यहाँ पर मिलूँगा। मेरा नाम दीपक नागपाल है। आप यहाँ पे आके किसी से भी पूछ सकते हैं। स्वीटी मार्केट में जब आप एंटर करेंगे तो आपको हमारा शॉप मिल जाएगा। अगर आप सेकंड हैंड परचेज़ करना चाहते हैं तो भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल रिपेयर करवाना चाहते हैं तो भी आप दिए गए नंबर्स पर, किसी भी नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं।